सो गाइस देख सकते हैं आज मैं ऑनलाइन एक रील्स देख रहा था इंस्टा पे। हमारे सामने एक रील आया, देख सकते हैं कि एक छोटे टिप कटर से आदमी फ्रीजर की पाइप को काट रहा है। गाइस ये टिप कटर सेम टू सेम हमारी शॉप पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। देख सकते हैं सिंबल का है, इसको मिनी ट्यूब कटर बोलते हैं हम लोग, जो कि ये सिल्वर बॉडी में है हमारे पास। एक रेड कलर की बॉडी में भी आता है, वो सेम ऐसे ही होता है पर वो साइज में थोड़ी बड़ी होती है। ये बहुत ही अच्छा ट्यूब कटर है जो कि फ्रिज और आपकी एसी में बहुत ही अच्छा काम करेगा। छोटा सा कहीं भी आप ट्यूब को काट सकते हैं।